बारिश आती है हम देखते हैं ओपीडीज में या बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी जुकाम के पेशेंट्स बढ़ जाते हैं। आज हम बात करेंगे कफ के बारे में। कफ क्या है, कैसे होता है, कैसे आप इसको प्रिवेंट कर सकते हैं, और अगर आपको खांसी हो गई है तो आप होम्योपैथी मेडिसिन से इसको कैसे ठीक कर सकते हैं। मैं बता दूं, ये एक मिथ है कि होम्योपैथी मेडिसिन बहुत स्लो वर्क करती हैं, इसीलिए हम दूसरे पैथी की तरफ जाते हैं। लेकिन आप ये दवा यूज करके देखेंगे, आपको डेफिनेटली सेम टाइम पे रिजल्ट मिलेगा, या हो सकता है उससे फास्ट रिकवर भी कर जाए। तो होम्योपैथी मेडिसिन जरूर लें। इससे पहले हम आज बात करें, आप प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। ज़्यादा से ज़्यादा लोग देखें वीडियो और हम एजुकेट कर सकें लोगों को बीमारी के बारे में, कैसे वो उसको प्रोटेक्ट कर सकते हैं और होम्योपैथी मेडिसिन कैसे आपको हेल्प कर सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ डॉक्टर प्रियंका। स्वागत है आपका मेरे चैनल हेल्प विथ होम्योपैथी में। कफ इज वॉलंटरी और इनवॉलंटरी एक्ट दैट क्लियर्स the throat and breathing passage from foreign bodies, mucus, microbes, irritant fluids, etc. Cough may be deliberately or a part of reflex. Sometimes it is sign of severe disease or illness. कॉज के बारे में अगर हम बात करें तो एक्यूट कॉज और क्रॉनिक कॉज दो डिवाइड किया है। एक्यूट कॉज मतलब शॉर्ट टर्म, आपको किसी छोटी चीज़ तुरंत आप आए उसके संपर्क में और आपको खांसी जुकाम हो गया है। इसमें अगर हम देखें तो ये यूजुअली लंग के ऊपर वाले साइड को इफेक्ट करता है, तो हम इसको बोलते हैं अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन, जो कि कॉमन है फ्लू, कोल्ड कफ, वायरल इन्फेक्शन, लैरिंजाइटिस, फेरिंजाइटिस, हे फीवर। इसमें से कोई भी बीमारी आपको हो रही है तो आपको कफ देखने को मिलेगा, और ये कफ अपने आप 10 दिन में ठीक हो जाना चाहिए। अगर अब हम क्रॉनिक बात करें तो ये लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के कारण होता है, जिसमें ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, निमोनिया भी होता है। अगर हम बात करें क्रॉनिक कफ के बारे में तो उसके क्या कॉज हो सकते हैं, तो कई बार स्मोकिंग हो गया है, अस्थमा हो गया है, अगर आप किसी टाइप के मेडिसिन पे हैं वो भी आपको कई बार क्रॉनिक कफ पे ले जाती है। पोस्ट नेजल ड्रिप है तब भी है, लैरिंजाइटिस है, फेरिंजाइटिस है, कान में इन्फेक्शन है, साइनस की दिक्कत है, बहुत लंबे समय से है, वो भी आपको कफ प्रोड्यूस करने। आरडी भी एक तरीके का रिफ्लक्स पैदा करता है जिसके कारण आपको खांसी होती है, तो ये भी एक क्रॉनिक कफ का कारण हो सकता है। कई बार लंबे समय अगर आपको खांसी हो रही है तो वो लंग ऑफ टीबी, फंगल इन्फेक्शन ऑफ लंग्स, समटाइम्स लंग कैंसर और हार्ट डिजीज से रिलेटेड भी कई बार आपको खांसी होती है। तो अगर आपको ऐसे खांसी कंटिन्यूसली हो रही है तो फिर आपको अपने डॉक्टर को दिखाना है। बहुत कॉमन क्वेश्चन है, सबके दिल में ये रहता है कि हम कब घर से बाहर निकलें और डॉक्टर को हमको दिखाना चाहिए। अगर यूजुअली कफ कोल्ड है, फ्लू के कारण हो रहा है, आपको नॉर्मल सर्दी जुकाम गीले होने से हुआ है, तो वो आपका 10 से 12 दिन में विदाउट मेडिकेशन ख़त्म हो जाना चाहिए। या आपने किसी की सलाह ली और आपने दवा कहीं से पूछ के लिया या घरेलू कोई उपचार कर रहे हैं, उसमें भी आपके 10 दिन में नॉर्मल हो जाना चाहिए कफ को, या बेटर हो जाना चाहिए। अगर नहीं होता है, वेटिंग फॉर 10 डेज कि अपने आप ठीक हो जाएगा, और अगर आपका कफ नहीं ठीक होता है इन दैट कंडीशन, आपको अपने डॉक्टर को हमेशा दिखाना चाहिए। इसके बाद डॉक्टर आपका फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे, उनको लगेगा तो फिर चेस्ट एक्सरे बोलेंगे, कुछ और टेस्ट होंगे, स्प्यूटम होगा, वो जो भी टेस्ट बोलेंगे देखने के लिए कि इतना लंबे समय से क्यों चल रहा है आफ्टर टेकिंग मेडिकेशन, तो फिर वो आपको करवाना होगा। अगर आपको कफ कोल्ड हो गया है तो आपको खट्टा ठंडा ठंडे पानी में रहना, बार बार भीगना, ये सब अवॉइड करना होगा। कई बार आपको इसके कॉज अवॉइड करने होंगे। अगर आप एलर्जिक हैं, आपको ब्रोंकाइटिस है, अस्थमा है, तो इसके कॉजेज भी आपको देखने पड़ेंगे, हटाने होंगे, तो भी आपको कफ से काफ़ी आराम मिल सकता है। अगर अस्थमा के कारण कंटिन्यूस कफ है तो मैंने एक वीडियो बनाया है अस्थमा के ऊपर, उसमें मेडिसिन भी मैंने डिस्क्राइब की हैं, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। लिंक मैं यहाँ पर आपको दे दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो वाला आप वीडियो देखिए, उसमें मेडिसिन हैं, बहुत अच्छे वर्क करते हैं। मेल्स मुझे आ रहे हैं आपके, थैंक यू सो मच आपको मेल करने के लिए और मुझे क्वेश्चंस पुट करने के लिए भी। दवा यूज़ करने के बाद आपने जो मुझे फीडबैक दिए हैं मेल में, आई एम रियली
थैंकफुल टू दैट। अब हम बात करते हैं होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में। जैसे कि हम सबको मालूम है कि होम्योपैथी मेडिसिन जो होते हैं वो आपके सिम्टम बेस पे दी जाती हैं, और कफ के बहुत सारे प्रकार हैं, बहुत सारे होम्योपैथी मेडिसिन हैं। तो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट फॉर मी और एनी होम्योपैथ टू प्रिस्क्राइब सिंगल रेमेडी फॉर योर कफ विदाउट एग्जामिनेशन और विदाउट टेकिंग एनी हिस्ट्री। उस कंडीशन में मैं आपको सिर्फ 2 पेटेंट कफ सिरप्स बता रही हूँ। ये आपकी कैसे भी कितनी भी पुरानी खांसी है 100% रिजल्ट्स हैं, अगर मैंने आपको जैसे बताया है आपने वैसे लिया है तो। मेडिसिन के बारे में बात करेंगे। पहली मेरी दवा है होम्योपैथी, वीजल कंपनी है, वीजल कफ मिक्सचर। ये एक्सपेक्टोरेंट भी है और ड्राई कफ के लिए, दोनों के लिए काम करता है। अगर आप 12 साल से नीचे हैं तो 5 ml आपको मेडिसिन लेना है और 1 चम्मच वार्म वाटर लेना है, ल्यूक वार्म वाटर। दोनों को मिक्स करना है सुबह दोपहर शाम, कम से कम आप 10 दिन लें। देखिए आपकी खांसी एकदम चली जाएगी। अगर आप अडल्ट हैं, 12 साल से ऊपर हैं, तो आपको 10 ml मेडिसिन लेना है वीजल मिक्सचर का, और उसमें आपको 1 चम्मच ल्यूकवार्म वाटर मिक्स करना है, और फिर ये आपको सुबह दोपहर शाम फॉर 10 डेज लेना है। एंड आप देखेंगे रिजल्ट आपका बहुत अच्छा होने वाला है। अगर आपको ड्राई कफ है, स्प्यूटम नहीं निकल रहा है, अचानक से गला सूख जा रहा है, आपका खांसी में कुछ भी नहीं आ रहा है, बट आपको फीलिंग होती है कि मेरे छाती में कफ जमा है, तो ये एलन कंपनी का डी कफ ड्रॉप है। इसमें अगर 12 साल से नीचे हैं तो 15 ड्रॉप्स दिन में 3 बार आधा कप गर्म पानी में लेंगे खाने से पहले, और अगर आप 12 ईयर्स से बड़े हैं तो फिर आपको 25 ड्रॉप्स दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम आधे कप वार्म वाटर में लेना है। एंड यू कैन टेक दिस एटलीस्ट फॉर 20 डेज, 15 to 20 डेज आप ले सकते हैं। आप देखेंगे आपकी खांसी बहुत बेटर हो गई, या हो सकता है खत्म भी हो गई हो। तो ये 2 मेडिसिन है, ज़रूर आप देखें। ये आपको ऑल ओवर इंडिया किसी भी होम्योपैथी शॉप में मिल जाएगी, डॉक्टर्स के पास भी मिल जाएगी। बहुत कॉमन मेडिसिन हैं और बहुत अच्छे रिजल्ट्स हैं। डू लाइक, शेयर, सब्सक्राइब, डू कमेंट इफ़ यू वांट कि मैं किसी और टॉपिक पे आपके लिए वीडियो बनाऊं या हम डिस्कस कर सकते हैं। मेल कीजिए मुझे या कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आप क्या टॉपिक पे और नई वीडियोस देखना चाहेंगे। मैं कोशिश करूंगी उस पर वीडियो बनाकर अपलोड करने का। हम फिर मिलेंगे अगले शनिवार फिर किसी नए टॉपिक के साथ।